लड़की इस आदमी के पास आकर खाना हटाती है तो ये बोलता है कि मुझे भूख लगी है, जिसके बाद इसके लिए अच्छा खाना लेकर आ जाता है। इसके बाद इसका मैनेजर कहता है कि आप ऐसा काम क्यों कर रहे हैं, तो आदमी बोलता है कि मेरी बेटी के लिए मैं ये सब कर रहा हूँ और तुम्हें मैं सब बाद में बता दूंगी। फिर अगले दिन भी ये आदमी आकर बैठ जाता है और ये लड़की बोलती है कि देखो वो आदमी फिर से आ गया। इतने में कुछ गुंडे आकर इस लड़की के सामने बैठ जाते हैं तो वे लड़की पुलिस को फोन लगा देती है, जिसे देख ये गुस्सा होकर इसे मारने के लिए जाता है। तो लड़की बोलती है कि यहाँ कैमरा लगा। फिर ये आदमी अपने ही गुंडों को डांटने लगता है और बोलता है कि तुमने मुझे बताया नहीं कि यहाँ कैमरा लगा है। तभी आदमी आकर बोलता है कि इन्हें परेशान मत करो। तो ये आदमी बोलता है कि अंकल तुम चले जाओ वरना तुम भी मारे जाओ। इसके बाद आदमी बाहर जाकर अपने बंदों को फोन कर देता है। फिर ये अपने असली रूप में आ जाता है।